जिन लोगों को लगातार जुखाम या फिर आँखों से पानी आता रहता है या नाक में खुजली होती रहती है, उन्हें करना क्या है, हमारे हाथ की जो ये वाली उँगली होती है जिसे रिंग फिंगर बोला जाता है, उसका जो मध्य वाला भाग होता है, इसको इस तरह से दबाना है, जिससे काफ़ी हद तक आपको रिलीफ मिलेगा। उसके साथ ही हमारी जो ये एक्यूप्रेशर रिंग होती है, इसको इस तरह से इसमें डालना है और इस तरह से इसके द्वारा प्रेस करना है, जिससे काफ़ी हद तक आपको आराम मिलेगा।